बस वसी ट्रक, मैं हूँ बस और मैं ट्रक। मुझ में बैठना चाहते हो तो लाइक और सब्सक्राइब करो, और अगर मुझ में बैठना चाहते हो तो भी लाइक और सब्सक्राइब करो। आइए देखते हैं कौन जीतता है। लेट्स गो। मेरा जन्म ब्रिटेन में हुआ, लेकिन मेरा जन्म तो जर्मनी में हुआ। मेरा काम है लोगों को बैठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। अरे मेरा भी काम यही है, लोगों को नहीं बल्कि काफी भारी सामानों को। मेरा इंडिया में सबसे बेस्ट कंपनी है टाटा मोटर्स। अरे भाई सैम, मेरा स्टार्टिंग प्राइस है 30 लाख रुपए। अरे भाई मेरा स्टार्टिंग प्राइस है 9 लाख से 88 लाख रुपए। वैसे आपको कौन पसंद है, कमेंट कर